बजट 2 लाख है तो गो फॉर इट। बहुत ही बढ़िया बाइक है, बहुत ही बढ़िया बाइक है। ओह सेक्सी। हेलो गाइस, वेलकम माय यूट्यूब चैनल बाइकर डिसो। तो आज हम राइड के लिए नहीं निकल रहा हूँ, आज हम थोड़ा सा घूमने के लिए निकल रहा हूँ और एक बाइक का थोड़ा सा रिव्यू देने के लिए निकल रहा हूँ। रिव्यू का मतलब बाइक का साउंड और बाइक का लुक का मतलब बाइक का प्राइस क्या है, माइलेज क्या है, ऐसा कुछ बोलूंगा। बाइक का मेरा हिसाब से जो आता है वही मैं बोलूंगा। आज मेरा NS200 को लेकर नहीं निकल रहा हूँ और मेरा NS200 रहेगा, मेरा रहना वो रहेगा, वो मेरा फ्रेंड चलाएगा और मैं चलाऊंगा एक बाइक, वो मेरा फ्रेंड का बाइक है। तो चलो कौन सा बाइक है आप लोग गेस कर लो। जो लोग गेस कर लिया थम्स अप, और जो लोग गेस नहीं किया तो चलो कुछ देर बाद दिख जाएंगे कि क्या कौन सा बाइक है, नया नहीं है। तो चलो डायरेक्ट मिलते हैं मोटो ब्लॉगिंग सेटअप पे। तो गाइस अब हम घर से निकल चुका हूँ। आप लोग पहचान लिया कि कौन सा बाइक मैं लेकर मैंने निकला हूँ। शायद से स्पीडोमीटर देख के आप लोग को पता चल गया ये कौन सा बाइक है। हाँ, ये R15 वर्जन 3 लेकर आज मैं राइड करने वाला हूँ। थोड़ा सा रिव्यू देंगे, इसका प्राइस क्या है, माइलेज कैसा देता है। इस बाइक का जो ओनर है उससे थोड़ा सा हम बातें करेंगे। यही बस, मेरे को परफेक्ट मालूम नहीं है इस बाइक का बारे में। मेरा हिसाब से जो आ रहा है वही मैं बोलूँगा। तो चलो आज राइड को एंजॉय करो। तो गाइस अब हम हाईवे पे आ चुका है, मतलब पचला पे आ चुका है। हम यहाँ से जाऊँगा रानियाटे का तरफ। ये मेरा रायना है, देख सकते हो, वो सजल भाई ने चला रहा है और मैं चला रहा हूँ उसका बाइक R15 वर्जन 3 डार्क एडिशन। तो इस बाइक का बारे में बहुत कुछ बोलना है, तो चलो पहले रानियाटी को जाने देता है। ये जो बाइक है R15 वर्जन 3 है, बहुत ही एक बढ़िया सा बाइक है। आपका बजट 2 लाख है तो मैं रिकमेंड करूँगा कि R15 गो फॉर R15 वर्जन 3। बहुत ही सही बाइक है, बहुत ही सही बाइक है। चलो बाइक को थोड़ा सा खींचते हम। बाइक का जो पावर है बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया सा पावर है। 150 सीसी का बाइक है लेकिन बहुत ही ज़्यादा पावर है इसमें, बहुत ही ज़्यादा पावर है। और हम रानियाटी का बाजू में ही है, रानियाटी में बस पहुंच ही गया। मैंने 6th गियर पे तूल नहीं पाया कि रोड खाली नहीं था, और 5th गियर में ऑफ, मतलब क्या बोलूँ, इस बाइक का जो पावर है ऑसम पावर है। आपका बजट 2 लाख है तो गो फॉर R15 वर्जन 3 मैं रिकमेंड करूँगा कि बहुत ही अच्छा एक बाइक है। और हम रानियाटी का बाजू में ही एक आलोक दा का चाय का दुकान है। उस दुकान का जो ओनर है उसका नाम है आलोक दा। उस दुकान में जाएंगे, थोड़ा सा चाय वाय पियेंगे। तो चलो, तो गाइस अब हम फाइनली रानियाटी पे एंटर कर चुके हैं। आप हम जा रहे हैं आलोक दा का दुकान पे। तो चलो आलोक दा का दुकान पर जाके मिलते हैं। तो गाइस यही है आलोक दा का दुकान। बहुत ही फेमस चाय वाला है आलोक दा। क्राउड देख सकते हो, बहुत ही भीड़ है। देख सकते हो कैसा क्राउड है आलोक दा का दुकान में। तो चलो चाय वाय पियेंगे, उसके बाद तुम लोग से मिलूँगा। तो हमारा चाय आ गया और रविदा चाय लेकर आए हैं और हम आलोक दा का दुकान पे है। तो थोड़ा सा देख लो आलोक दा का दुकान का चारी पास में जो व्यू है, थोड़ा सा देख लो। तो गाइस अब हम आलोक दा का चाय का दुकान से अब हम निकल रहा हूँ।
तो यही है अलकदा का चाय का दुकान। तो आप हम जा रहा हूँ शायद से धमसिया का तरफ। आप लोग रानीहाटी में आए तो एक बार अलकदा का चाय का दुकान में विज़िट करके देखो, बहुत ही बढ़िया सा चाय बनाता है, बहुत ही बढ़िया चाय बनाता है, इसलिए उस दुकान में बहुत सारा भीड़ रहता है। तो गाइस देख सकते हो वो आदमी कैसा मतलब नशा हो गया। बहुत ही बढ़िया सा पावर है इस बाइक में, बहुत ही बढ़िया पावर है। 150 सीसी का बाइक है लेकिन इसका पावर चीरफाड़ पावर है, चीरफाड़ पावर, बहुत ही बढ़िया पावर है। तो अब हम ये ऐसे बाएं साइड में घुस जाएंगे। तो हम यहाँ पे ही थोड़ा सा रुकेंगे बाइक का थोड़ा सा रिव्यू देने के लिए। कैसा पागल आदमी है, कुछ नहीं देखा और ऑटो घुमा लिया, क्या बोलूँ। तो गाइस अब हम यहाँ पे ही रुकेंगे, बाइक का थोड़ा सा रिव्यू देंगे, मतलब मेरा हिसाब से जो लगता है वही मैं बोलूँगा। साफ हम आ चुका है, वो जो मेरा रायना है वो सजल भाई ने चला रहा है, तो आ गया। और ये R15 वर्सन 3 डार्क एडिशन, मतलब देख सकते हो इसका लुक देखो गाली, बहुत ही बढ़िया लुक है, बहुत ही बढ़िया लुक है। और भैया ने वो सजल भैया ने पैड्स से इसका नाम दिया है लूसीफर, बहुत ही बढ़िया है। मैं पहले भी बोल चुका हूँ आपका बजट 2 लाख है तो गो फॉर इट। बहुत ही बढ़िया बाइक है, बहुत ही बढ़िया बाइक है। फ्रंट से थोड़ा सा लुक देख लो, बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। भाई ने ये विंगलेट आफ्टर मार्केट लगाया है, ये विंडशील भी आफ्टर मार्केट है, और ये इंडिकेटर भी आफ्टर मार्केट है, लूसीफर लेके आया है। ये फ्लेम स्लाइडर है और पीछे टिल्टी भी थोड़ा सा मॉडिफाई किया है, और ये RC का ओरिजिनल इंडिकेटर है। तो देख सकते हो बाइक का लुक बहुत ही बढ़िया लग रहा है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है, देख सकते हो। और इसका ओडोमीटर का जो एनिमेशन है देखो खाली, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। या माने बहुत ही एक अच्छा सा बाइक, क्या बोलूँ, बहुत ही अच्छा सा एक बाइक निकला है। इसका बाद भी एक बाइक का लॉन्च किया, R15 वर्सन 4 है, वर्सन 3 है डार्क एडिशन। और इस बाइक का जो टॉप स्पीड है वो मेरा हिसाब से लग रहा है कि 155 तक जाएगा ये बाइक। इसका पावर भी बहुत ही बढ़िया है, और इसका लुक तो कुछ बोलने का नहीं है। और इसका माइलेज थोड़ा सा इस बाइक का जो ओनर है सजल भाई, उससे पूछ लेता है। भाई तेरा बाइक का माइलेज क्या देता है? 40। बहुत ही बढ़िया, मतलब सुन सकते हो 40। वो ये बाइक का ओनर है, तो देखो। और पीछे मेरा रायना है, आज सजल भाई ने मेरा रायना चला रहा है, ये मेरा रायना, ये मेरा रायना। और ये R15 वर्सन 3 मतलब लूसीफर, इस बाइक का नाम है लूसीफर। ये बाइक का जो साउंड है थोड़ा सा सुन लो, मतलब इस बाइक का जो स्टॉक एग्जॉस्ट का जो साउंड है थोड़ा सा सुन लो। देख सकते हो ये स्टॉक एग्जॉस्ट है, बहुत ही बढ़िया साउंड है, बहुत ही बढ़िया साउंड, बहुत ही बढ़िया साउंड है। भाई एक बार रेफ करना। ओह सेक्सी, बंद हो रहे थे।
मतलब पूरा स्टॉक एग्जॉस्ट का ये प्योर साउंड है। और इसमें एक्राफोबिक का एग्जॉस्ट लगा हो तो बहुत ही बढ़िया सा साउंड होता है। भैया ने शायद लगाएगा एक्राफोबिक। भाई एक्राफोबिक लगाएगा, एक्राफोबिक लगाएगा बाद में लगाऊंगा हाँ, उसका बाद ही तुम लोग से साउंड भी सुनाऊंगा, उसके बाद एक्राफोबिक लगाने का बाद। तो चलो, तो गाइस आज का वीडियो यही था। मेरे को जो भी पता था R15 वर्जन 3 का बारे में मैंने बोल दिया। मेरे को मालूम है, मेरे को फुल डिटेल्स पता नहीं था। तो आज का वीडियो यही था। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर देना, वीडियो कैसा लगा कमेंट में बता देना। तो नया चैनल है, फ्रेंड लोग के साथ शेयर भी कर देना और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। साथ से कल हम निकलेंगे थोड़ा सा राइड के लिए, मतलब शॉर्ट राइड के लिए। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे होम, बाय बाय।